कासगंज से बड़ी खबर आपको बताएंगे। अमापुर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पर सर्दी, खांसी और इन्फेक्शन के मरीज बढ़े। ठंड बढ़ने के साथ ही अमापुर स्वास्थ्य केंद्र पर मरीजों की भीड़ बढ़ी। बदलते मौसम के साथ ही मरीजों की संख्या बढ़ने लगी है। सर्दी बढ़ने से शनिवार को अमापुर कस्बे के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पर ओपीडी में मरीजों की भीड़ लग गई। 230 मरीजों ने ओपीडी में उपचार लिया। इस दौरान चिकित्सकों ने उन्हें बीमारियों से बचाव के उपाय भी बताए। मौसम परिवर्तन के इसकी वजह से वायरल फीवर, निमोनिया, खांसी, जुकाम, फंगल इन्फेक्शन, पेट दर्द के मरीज सरकारी अस्पताल में पहुंच रहे हैं। प्रतिदिन ओपीडी में 100 से 130 बीमार बच्चे आ रहे हैं, जिनमें अधिकांश सर्दी, जुकाम, खांसी, इन्फेक्शन, वायरल फीवर के होते हैं। इसके अलावा 3-4 निमोनिया पीड़ित बच्चे भी आ रहे हैं, जिनकी ओपीडी में जांच कर उपचार दिया जा रहा है। शनिवार को 230 मरीज इलाज के लिए आए, प्राथमिक चिकित्सालय पर पहुंचे। सुबह 10 बजे से मरीजों की संख्या बढ़नी शुरू हो गई। कासगंज से ब्यूरो रिपोर्ट।